ऐसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम टेस्टी टीचर। आज जाएंगे हम एक तप्पे स्टनिंग चाहिए आधा 1 tablespoon oil, फर्स्ट half teaspoon baking powder, butter 3 tablespoon all-purpose flour, और से पफा 2 tablespoon powder sugar, पोस्ट पर 1 tablespoon cocoa powder तो butter और मिल्क मिल जितनी हमें ज़रूरत होगी उतना यूज़ करेंगे दीदी स्टूल हम तो जीना और 1/4 टीस्पून वनीला एसेंस। मैं मिलना से बस दूध दूध मैंने उद्दी पता लिए। चलिए पहले ऑयल, डाल लिया ये ले, नहीं वनीला एसेंस डाल, शुगर, चलिए मिक्स करें। कभी कभी नूर फातिमा को शौक होता है वो फिर अपने लिए कप में बना लेती हैं। चलिए बताएं, हम मिक्स करेंगे अच्छी तरह सब चीज़ों को। आमने नहीं बोल। अच्छा, अब इसमें मैदा डालेंगे, थोड़ा सा नहीं सारा डालना, कोको पाउडर डालेंगे और वो मैं डाली दूध थोड़ा सा मैं ये ले, हाफ डालो, सारा ना डालो, हाफ डालो। चलो मिक्स करो अच्छी तरह हर सारी चीज़। अब सॉरी तो वो भी ले जा वो है थोड़ा से डाल दे सारा। नीचे दी तो हो मिक्स करो अच्छी तरह, बोलो सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे अच्छी तरह। सब चीज नहीं था मिक्सर लेंगे आप ज्यादा ही चेंज हो गया। लास्ट में बेकिंग पाउडर डाला है और दूध मैंने ये छोटा हाफ कप लिया था वो सारा यूज़ हो गया। आप आमना चलो अच्छी तरह मिक्स करो। क्या प्यारे प्यारे डुंटो हो जाते हैं लाते चुप जाते हैं सुबह सवेरे आती टिटरी पूल पूल पे जाती टिटर हम बड़े पेंस जाए सब दिल तो बत्ती टिटर तू तत्ती आई हमने फोटो लाई मुंडी फोटो उसके बच्चे सारे नन्हे नन्हे प्यारे प्यारे अपनी माँ तो जानते हैं पूरी पीपे चाहते हैं अदे आतेश अलिंदा मोदी सीधा तेज वर्ष टाइड हेड पुप पुप ऑफ वीडियो। चलिए अच्छी तरह मिक्स हो गया, अब इसको ओवन में रख देते हैं। नहीं हो गया ना? नहीं मैं सारा मिक्स आप तो चलिए आप रखे ओवन में। इसको हम माइक्रोवेव में 1 मिनट के लिए लगाएंगे। कभी ये 50 सेकंड में भी बन जाता है और कभी 1 मिनट पूरा लगता है। और इसी तरह बड़ा वाला मैं शीशे के बाउल में बनाती हूँ अक्सर चाय रख कर। तो इसका टोटल प्रोसीजर जो है ना वो 5 to 7 मिनट में हम केक तैयार कर लेते हैं। तो ये माइक्रोवेव में बहुत जल्दी बन जाता है। हाँ जी टोटे अल्लाह हाफिज़। ये देखिए ये 1 मिनट के लिए इसको हम लगाएंगे। स्टार्ट कर दो। ये 1 मिनट के लिए, फिर तो 50 सेकंड बाद चेक करते हैं। ये देखिए 50 सेकंड में ही हमारा ये केक तैयार हो गया।
अब इसमें ये चॉकलेट सिरप घर ही बना के रखा होता है, इसके अंदर तक ना डाल ऐसे भर लेंगे। देंगे, फिर ये कपकेक सही बन जाता है। और इसके ऊपर भी थोड़ा सा, मैंने आप नहीं खाना, ठहर ज़्यादा ये मामा। देखिए 50 सेकंड में हमारा मजेदार सा कपकेक तैयार है। यम्मी। अल्लाह हाफिज़। वो इजी था। सब चैनल लाइक एंड शेयर, अपनी पेन तो देखना। अल्लाह हाफिज़।